क्या आप जानते आसमान में बिजली कैसे बनती है? जब आसमान में काले बादल छा जाते हैं तो उनके अंदर पानी की बूंदें और बर्फ के कण आपस में टकराते हैं। इस टकराव से बादल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज और नीचे नेगेटिव चार्ज जमा हो जाता है। जमीन पर मौजूद पेड़ और इमारतें पॉजिटिव चार्ज इकट्ठा करने लगती है। जैसे ही चार्ज का फर्क बहुत ज्यादा हो जाता है, अचानक एक तेज चमक होती है। इसी को कहते हैं बिजली।